है इधर, अब पता नहीं नज़र आ रहे होंगे या नहीं। बारिश 2021 की पहली बारिश। सुबह सुबह हमें जाना पड़ रहा है इमरजेंसी ड्यूटी ओवर टाइम लगाने। आज जुम्मा है इसलिए रश भी नहीं मिल रहा रोड पर। कल से बारिश स्टार्ट हुई भी है, कल ही मैंने गाड़ी क्लीन की और बारिश हो गई। अल्लाह की मस्जिद आ गई हमारे राइट साइड पे, माशाल्लाह ज़बरदस्त नज़ारा है। इसी तरह यानी रात को ये खूबसूरत लगती है मस्जिद। आया आगे चल के देखते हैं क्या है नज़ारा, क्या है हमारा। फाइनली ये तबलिया उतार दिया है। अब ये बहादुर खोल रहा है, ये है छोटा भाई। ओ नाश्ता का भाई संगत तबलिया दे ना ढेर मना ये ऑर्डर दिया हुआ है, वो भी बना रहा है शुक्शुका यानी फ्राई किया अंडा। अभी ये दिखाऊंगा, अभी आएगा इंशाल्लाह। ये हम तो ये सो के उठे हुए इसलिए मेरी हालत ना ये है। और माशाल्लाह मैंने माल उतारा उसको फ़ौरन बाद ही जैसे बारिश स्टार्ट हो गई। ये मेरी गुड लक हो गई। अभी वो नाश्ता कर रहे हैं, दूसरे भाई ने आर्डर लिया हुआ। ये माशाल्लाह आ गया। इसको बोलते हैं शक्शुका और इसको बोलते हैं तमीज़, अरबी में तमीज़ बोलते हैं। अब ये हम इंशाल्लाह खाएंगे और जान बनाएंगे।